हिचकी आ रही इसका ये मतलब नहीं कि आपकी एक्स आपको याद कर रही है। खैर मुझे क्या आप भी अपनी हिचकियों से परेशान हैं? तो आज मैं आपको एक बताने वाला हूँ, एक सिंपल सा टेक्निक। तो आपको क्या करना है, पहले डीप ब्रेथ लेना है 3 बार। मैं बता रहा हूँ कैसे। ऐसे लिए अब बिना सांस छोड़े दूसरा बार और लेना है, फिर बिना सांस छोड़े तीसरी बार। वो ब्रेथ कितना भी छोटा हो सकता है लेकिन मिनिमम 3 ब्रेथ लेना है और उसको 15 से 20 सेकंड तक होल्ड करना है। उसके बाद आपका चुटकी बजाते हिचकी गायब हो जाएगा। तो इसके पीछे एक साइंस है, वो मैं बता रहा हूँ आपको। जब हम डीप ब्रेथ लेते हैं तो हाइपर वेंटिलेशन के चलते हमारा जो फ्रेनिक नर्व है वो कॉन्ट्रैक्ट करता है। तो ड्यू टू द हाइपर कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द फ्रेनिक नर्व, जो हम लोग का स्पाज्म होता है फ्रेनिक नर्व का, वो रिलैक्स हो जाता है, तो हमारा हिचकी रुक जाता है। थैंक यू। ऐसी वीडियो के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।